दोस्तों ये लड़का आईफोन कैडबेरी पैकेट में क्यों डालते हैं, पूरी सच्चाई जानने के बाद आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। दरअसल ये लड़का की गर्लफ्रेंड का बर्थडे है, इसीलिए कैडबेरी पैकेट में आईफोन गिफ्ट करना चाहता है। उसके बाद ये लड़का अपने गर्लफ्रेंड के पास जाता है और गिफ्ट को निकाल के देता है। तभी लड़की बहुत गुस्सा हो जाता है और बोलता है ये मेरे लिए क्या गिफ्ट लेकर आया है, मैं थोड़ी ना बच्ची हूँ। और लड़का बोलता है मेरे पास बजट नहीं है, यही रख दो। उसके बाद लड़की बहुत गुस्सा होकर आईफोन को पानी में फेंक देता है। उसके बाद लड़का आईफोन डिब्बा निकाल के लड़की को देता है और लड़की ने बहुत खुश हो जाता है। उसके बाद आगे ऐसा कुछ हुआ जिसे देखने के बाद आपके होश उड़ जाएंगे। बट देखने से पहले हे बोले ना, जो बंदा इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेगा उनकी माता पिता उम्र बढ़ा देना और सारी सपना पूरा कर देना। और कमेंट में हरे हरे महादेव जरूर लिखना। जब लड़की ने आईफोन डिब्बा को खोलता है तभी अंदर में चॉकलेट देखता है, क्योंकि आईफोन तो पानी में फेंक दिया है।